एवरीवन वेलकम टू लाइव का डेटा रिकवरी। देखिए हमारे पास एक 500 GB की लैपटॉप ड्राइव आई थी। कस्टमर का प्रॉब्लम था, ड्राइव में क्लिकिंग साउंड आ रहा है। ये कोई दूसरे डेटा रिकवरी सेंटर में भी दिए थे कस्टमर, देन वहाँ पर नए होने से देन हमारे पास रिसीव हुई है ड्राइव, लाइव का डेटा रिकवरी में रिसीव हुई। देन हम लोग इसको क्लीन रूम लैब में ओपन करके चेक करें। इस पे टॉप लेटर पे फुल डस्ट था और इसके हेड्स पूरे डैमेज थे। देन हम लोग इसको स्पेशल टूल से हम लोग इसका हेड रिमूव करें। आप देख सकते हैं इसका स्पेशल टूल आता है हेड रिमूवल का। स्पेशल टूल से रिमूव करके देन हम लोग इसको माइक्रोस्कोप में चेक करें। आप देख सकते हैं अभी देखिए हेड रिमूव करने के बाद इसका माइक्रोस्कोप में हम लोग चेक करें। चेक करने के बाद इसमें हेड्स पे डस्ट था, तो कस्टमर के अप्रूवल मिलने के बाद हम लोग इसका प्रोसेस स्टार्ट करते हैं। थैंक यू फॉर वॉचिंग लाइव।